हेलो दोस्तों, ये है मेरा दूसरा दिन एलईडी सुधारने के लिए आए हैं गाइस। कल बज गई थी वो, फिर मैंने खोली इसको, फिर इसको कट पिट किया, वायर वायर जोड़ा है हमने। फिर दोस्तों ये चौक निकाली हमने। फिर हमारे आ गए हैं पोहे। ये दो ही किलो पोहे खाते हैं। इन्होंने पोहे खाए और मैंने नहीं खाए। फिर ये मैंने सेलो टेप चिपकाई। इससे क्या होगा कि ये दोनों निकलेंगे नहीं, अच्छे से चिपक जाएंगे। फिर दोस्तों इस चौक को मैंने चिपकाया। फिर इसके बाद ये एलईडी का शोरूम, यहाँ पर मैंने एलईडी चेक की, सारी एक एक चेक की, सारी जल गई।